ये खेत तुम्हारो है क्या? हाँ मेरा ही है। क्यों? और गर्मी कैसी पड़ रही? अरे गर्मी तो बहुत तेज पड़ रही भाई। तो पेड़ क्यों काट रही हो? ये पेड़ काट काट के तुमने खेत बना लिया, फैक्ट्री बना ली। अरे पेड़ भी तो लगाओ। अगर ऐसे ही पेड़ कटता रहे नहीं तो 3-4 साल बाद आग बरसेगी, आग, और इन्हीं आग में झुलस के मर जाएगा तुम। अभी भी समय है, संभल जाओ, ठीक है? जहाँ जहाँ जगह है वहाँ सब जगह पेड़ लगाओ हर साल। अब हर साल कितना पेड़ लगाओ? भाई 10 पेड़ लगाऊंगा हर साल। 10 नहीं, जितना बन सके उतना पेड़ लगाओ। हाँ भाई हाँ।